अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। वो मेरी निकाह की रात थी, एक अनचाहा निकाह। मौलवी साहब आने वाले थे। ऐसे में हर तरफ कहमा कहमी थी। कहीं गहरा सुकूत भी था जहाँ वो खड़ा था। जहाँ मैं खड़ी थी, वक्त का काम था गुजर जाना। तो वो धीरे धीरे गुजरता रहा। इस जालिम को पता ही ना था कि इसके गुजर जाने से किस पर क्या क़यामत गुजरती है। हमारी 7 साला मोहब्बत इस काबिल थी भी कहाँ कि कोई इसकी परवाह करता। मैं इसी के सहारे थी जो आज मेरे सामने सर झुकाए खड़ा था। सफ़ेद शलवार कुर्ते में वो मुझे बहुत अच्छा लगा करता था। वो इसी जोड़े के रंग में पता नहीं वो मुझे अच्छा लग रहा था या बुरा। मेरा दिल कर रहा था कि पलक झपकते ही वो ओझल हो जाए। मैंने नज़रें उठाकर इसकी तरफ नज़रें देखीं तो वह कितना शिकस्त खुर्दा लग रहा था। मेरी आँख इसके हाथ पर बंधी काली डोरी पर अटक गई, जिसे मैंने कभी इसके हाथ पर बांधी थी और इसके साथ घंटों पकड़कर चला करती थी। सफ़ेद जड़ी और लाल चींटी उड़े। मैं इस शख्स के महक को महसूस कर सकती थी, जो मेरा होते हुए भी मेरा कुछ नहीं लग रहा था। कल की बात थी जब वो मेरे लिए ये जोड़ा लिए मेरे कमरे में लेकर आया था। मायों के पीले जोड़े में कुर्सी पर कमर लटकाए वो खामोशी के कफल में आंखें मूंद कर, शायद इसी की गज़ल की थी, वो ऐन मेरे कदमों में बैठ गया। और मुझे इसके कदमों की चाप फ़कत थी जो मुझे इसके जिस्म में महकती खुशबू की पहचान थी। खामोश कमरे में आवाज़ गूंजी तो मेरा दिल थम सा गया। ये शादी मत करो। मगर मेरे बोलने की सकत खो गई थी। मेरी खामोशी इस पर इसने अपना भरम रखने के लिए बात जारी की। ये शादी मत करो। अगर मैं कहूँ तो तुम नहीं मानोगी, लेकिन एक बात तो मान सकती हो क्या? मेरे मेरे बंद आंखें खुलने से इनकारी थी। मुझे लगा आंखें खोलूंगी तो वो गायब हो जाएगा और मज़ीद आंखें बंद करूंगी तो मैं पत्थर की हो जाऊंगी। लेकिन मैं पत्थर की ना हो सकी और मैंने ये जोड़ा हमारे निकाह के लिए ख़रीदा था। ये हमारे निकाह पर ना सही तो तुम अपने निकाह पर पहन लो। मैंने आंखें खोल दी, लेकिन वो गायब ना हुआ। मेरी गोद में सर रखा और मुझे गूंगा कर गया। इनकार मत करना, मेरी हिचकियों के साथ इसकी बोझल आवाज़ निकली। वो यकदम उठा और जाने लगा। थोड़ी देर रुक जाओ। मैंने कहा, मैं तुमसे कहूँ कि रुक जाओ तो तुम क्या रुक जाओगी? हो अब्बा मरने वाले हैं। मैंने इनकार करके इनको वक्त से पहले मार सकती हूँ, और मैं हर लम्हा मर रहा हूँ। तुम ना रही तो मैं भी नहीं रहूँगा। तुम चाहते हो भी मर जाओ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे मरता हुआ देखो। मेरी मोहब्बत का जश्न ना मना सकी तो क्या हुआ, मेरी मौत का शोक तो मना सकती हो। मैंने निकाह में ज़रूर आना। वो लम्हा पर चुप रहा और चल पड़ा, और नतीजतन इसका जोड़ा पहने किसी और की दुल्हन बनी बैठी थी। निकाह के लम्हात अदा हुए तो आंखें झुकी रही, बस इतना कह सकी कबूल है। अचानक से हट दौड़ी, इस शख्स के कदमों के पास आ गिरी। एक नन्हा सा मोती इस शख्स के कदमों को चूम गया। मैं जानती थी कि वो कौन है। मैंने लड़खड़ा कर ज़ुबान से कहा, कबूल है। और पल भर में वो वही कद से वो शख्स ज़मीन बोस हो गया। मैं लम्हा लम्हा मर रहा था। इसकी आवाज़ मेरे कानों में थी, गूंजी, और तुम देखना मैं मर जाऊँगा। इतने आसानी से कोई नहीं मरता। मेरे अपने लफ्ज़ मुझे घायल कर गए। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और किसी ने कहा कि इसको दिल का दौरा पड़ गया और वो मर गया। काश मैं उसे बता सकती कि इसको मेरी मोहब्बत निकल गई, मेरा होना उसे खा गया। मेरी मोहब्बत ना मरी, मेरा महबूब मर गया। गोया हिजर का मौसम आन ठहरा। लम्हा लम्हा मैं मरने लगी, लेकिन मैं इतनी आसानी से नहीं मरी जितनी आसानी से वो मरा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉरवर्ड